कुएं से अचानक निकलने लगे शंख, मूर्तियां और शिलालेख। हर कोई रह गया दंग। 6 फीट नीचे तक हुई खुदाई, फिर अंदर से आवाज आई और निकलने लगी मूर्तियां। प्राचीन सिद्ध पीठ में बने कुएं से निकलने लगी प्राचीन मूर्तियां। एएसआई की भी है नजर। मंदिर के नीचे भी मंदिर का दावा, कुएं के अंदर से होकर जाता है रास्ता। इतना तो आप भी देख रहे हैं। अयोध्या में रामलला विराजे तो दुनिया भर में सनातन को रफ्तार मिल गई। हर तरफ सनातन की धूम मची है। हजारों साल पुरानी दबी हुई मूर्तियां, शिवलिंग सब बाहर आ रहे हैं। इस समय सहारनपुर का एक कुआं भी चर्चाओं में बना हुआ है। भारतीय पुरातत्व विभाग यानी एएसआई की नजर भी इस कुएं पर जा टिकी है। दरअसल इस कुएं से अचानक प्राचीन काल की मूर्तियां, शंख और शिलालेख निकलने लगे हैं। इसके बाद हर किसी की नजर इस कुएं पर अटक गई है। माना जा रहा है कि इस कुएं की खुदाई से पुराने समय के कई राज भी सामने आ सकते हैं। दरअसल सहारनपुर में प्राचीन सिद्ध पीठ घोटेश्वर महादेव का मंदिर है। मंदिर परिसर में एक कुआं भी बना हुआ है। इस मंदिर को काफी प्राचीन माना जाता है। मंदिर प्रशासन यहां बने कुएं में खुदाई और साफ सफाई करवा रहा था। उसे यकीन था कि खुदाई के बाद कुएं में पानी आ सकता है, मगर खुदाई के दौरान कुएं के नीचे से जो निकलना शुरू हुआ उससे हर कोई सकते में आ गया। जैसे ही कुएं की खुदाई शुरू हुई, सबसे पहले शिव परिवार की मूर्तियां निकलनी शुरू हुई। इसके बाद कुएं को करीब 6 फीट तक खोदा गया। इस दौरान कुएं से देवी देवताओं की खंडित मूर्तियां निकलनी शुरू हो गई। इसके बाद कुएं की खुदाई को रोक दिया गया और मामले की जानकारी अधिकारियों को दे दी गई। इस कुएं की खुदाई में 300 साल से अधिक पुराना प्राचीन शंख मिला है। शंख काफी अच्छी हालत में है और शंख अभी भी बज रहा है। ये शंख वजन में काफी भारी है और बिल्कुल सुरक्षित हालत में मिला है। माना जा रहा है कि कुएं के नीचे अगर और खुदाई की जाएगी तो वहां से कई प्राचीन मूर्तियां और अन्य वस्तुएं मिल सकती हैं। मंदिर कमेटी के महामंत्री का कहना है कि साल 2020 में जिलाधिकारी के आदेश के बाद मंदिर के आसपास से अवैध कब्जा हटवाया गया था। कहा जाता है कि यह मंदिर मराठा काल का बना हुआ है। माना तो यह भी जाता है कि मंदिर के नीचे भी एक मंदिर बना हुआ है जिसका रास्ता कुएं के अंदर से होकर भी जाता है। उस मंदिर का रास्ता भी तलाश करने की कोशिश हो रही थी और साथ ही कुएं में पानी लाने की भी कोशिश की जा रही थी। इसलिए कुएं की खुदाई करवाई जा रही थी, लेकिन खुदाई के दौरान ही इसमें से मूर्तियां निकलनी शुरू हो गईं। मंदिर प्रशासन ने कुएं से प्राचीन मूर्तियां निकलने की जानकारी जिलाधिकारी को दी थी। जिलाधिकारी ने सिटी मजिस्ट्रेट को फौरन मामले की जांच के आदेश दिए। डीएम के आदेश के बाद कुएं की खुदाई को रुकवा दिया था। कुएं के मामले की रिपोर्ट जिलाधिकारी ने एएसआई टीम को भेज दी। अब कुएं की खुदाई की जिम्मेदारी एएसआई ने अपने ऊपर ले ली। अब एएसआई की टीम कुएं की खुदाई करेगी और इस कुएं का इतिहास, मूर्तियों की प्राचीनता के इतिहास के बारे में जानकारी हासिल करेगी। लेकिन जिस तरह से कुएं की के दौरान कुएं से बड़ा शिवलिंग, गणेश जी, हनुमान जी, माता पार्वती और नंदी महाराज की मूर्ति खंडित अवस्था में मिली और कुछ शिलालेख भी मिले, एक बड़ा शंख भी मिला, उसको देखकर हर कोई हैरान है। लोग बोल रहे हैं यही तो सनातन की ताकत है, जो ये बताने को काफी है कि हमारा सनातन धर्म सबसे प्राचीन है, जिसके प्रमाण आज भी दुनिया भर में मिलते रहते हैं। वैसे आप इसे लेकर क्या सोचते हैं? कमेंट में जरूर बताएं।